Assalamu alaikum. I am Dr. Wasim Zaid. पिछले कुछ महीनों से कोरोना वायरस की वजह से हम सब अपने घरों में बंद और एक दूसरे से दूर दूर रहे हैं और आपने ये भी नोटिस किया होगा कि घर में इतनी देर से बंद रहने की वजह से जिसम पर और जहन पर भी बुरा असर होता है इस वायरस की वबाव को काबू करने के लिए सब कुछ जरूरी तो था लेकिन एक दूसरे से अलग अलग रहने का मतलब ये हरगिज नहीं की आप अपने घर से बाहर नहीं निकल सकते रेस्टोरेंट्स सिनेमाज और दुकानें तो बंद रही है लेकिन वाइल्ड लाइफ और नेचर हमेशा खुले रही है और आज भी आपके लिए दस्तयाब है और बाहर निकलना अपने आप को हिलाना सेहत और सेहत दोनों के लिए इतहाई मुफीद हैं कुछ लोग ये सोचते हैं कि वाइल्ड लाइफ में बहरूनी सरगर्मी का मतलब यह हुआ कि बड़े बड़े पहाड़ों पर चढ़ना या गहरे जंगलों में घूमना लेकिन ये जरूरी नहीं आप किसी भी लोकल पार्क में चहलकदमी कर सकते हैं या घर के करीब कोई भी ग्रीन एरिया हो उसमें आप सैर कर सकते हैं और याद रखें जो चीज दिल के लिए अच्छी होती है वो जहन के लिए भी अच्छी होती है इसलिए बाहर निकलें और ताज़ा आबो हवा को देखें क़ुदरत कितनी ख़ूबसूरत है इसके रंग नज़ारे खुशबुएँ और बदलते हुए मौसम और साथ में किसी दोस्त या रिश्तेदार को भी ले लें जिसको आपने काफ़ी देर से नहीं देखा क्योंकि मिल के सैर करने में और भी ज़्यादा मज़ा आता है नेचर और वाइल्ड लाइफ में फिरना अच्छी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है और इसके बारे में आप नश्क़ फ्रील स्ली पर अपनी ही ज़ुबान में और भी ज़्यादा पढ़ सकते हैं